स्नीज, स्नीज मतलब छींकना। ये आप उसे रोकेंगे तो आपके साथ बहुत ही कुछ बुरा हो सकता है, या लगभग आप सीवियर केस में मर भी सकते हैं। तो और ये कब होता है? अगर आप छींक रहे हो और आप उससे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो तो आपके गले में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो सकता है, और कोई केस में आपकी हड्डी भी टूट सकती है, रिब की। और अगर आपने बहुत तेज छींका और कंट्रोल करा तो आपके ब्लड वेसल ब्रेन या नेक की कुछ फट सकती है, और इंटरनल ब्लीडिंग के चक्कर में आप मर सकते हैं। तो यार, छींक होती है उसे ना रोके यार। थैंक्स फॉर वॉचिंग।